आदेशम। यदि आपको काली खांसी हो या कफ वाली खांसी हो तो इसके लिए एक आयुर्वेदिक उपाय आप कर सकते हैं। काली मिर्च, मुलैठी और गुड़, लगभग काली मिर्च और मुलैठी एक बराबर लें और गुड़ ले लें इसका दुगना। काली मिर्च और मुलैठी को भून लें, जब भुन जाए उसके बाद इसको पीस लीजिए और गुड़ के साथ मिला करके इसका मटर के दाने के जितना गोली बना लें। उसके बाद इसका सेवन दिन में 2 बार, अन्यथा सुबह, दोपहर और शाम को कीजिए। आपकी खांसी अवश्य ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।